सबका स्वागत है हमारे चैनल हेल्दी एंड फूडी लाइफ में। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तेज पत्ता का काढ़ा। ये काढ़ा आपके शरीर को रोगों से लड़ने की ताकत को दुगुना कर देगा। खांसी, जुकाम, गला खराब और कफ की शिकायत होने पर आप ये काढ़ा बनाकर पिए, आपको बहुत फायदा होगा। तेज पत्ता में कॉपर, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम भरपूर मात्रा में मिलता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट कैंसर और ब्लड क्लॉटिंग हृदय संबंधी बीमारियों से बचाव करता है। आजकल दुनिया में कोरोना वायरस ने बहुत कहर बरपाया है। ये काढ़ा हर प्रकार के वायरस से आपकी सुरक्षा करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक तेज पत्ता। सर्दियों में आप इससे ज़्यादा ले सकते हैं, 2 या 3 भी ले सकते हैं। 2 लौंग, सर्दियों में लौंग भी आप ज़्यादा रख सकते हैं। 1 टेबल स्पून शक्कर, आधा टीस्पून अजवाइन और आधा टीस्पून पीली मेथी, 2 चुटकी काला नमक। सबसे पहले हम ऐसी भगोनी लेंगे और इसमें 1 कप पानी लेंगे, बड़ा कप। ये भगोनी में डालते हैं पानी को। इसको तब तक गर्म करेंगे जब तक कि पानी में उबाल ना आ जाए। पानी उबलने तक हम गर्म करेंगे। अब आप देख सकते हैं पानी उबल चुका है। अब हम इसमें ये सब सामग्री डालेंगे। तेज पत्ता, लौंग, पीली मेथी, अजवाइन। इस पानी को तब तक उबालना जब तक ये पानी आधा ना हो जाए, तब तक हम उबालेंगे। अब हम देख सकते हैं ये पानी आधा हो चुका है। इसमें हम शक्कर डालेंगे। इसका कलर भी अलग हो गया, बिल्कुल चेंज हो गया। पानी का कलर चेंज हो गया बिल्कुल ही। अब गैस को बंद कर देते हैं। अब आप देख सकते हैं हमने जो सामग्री इस पानी में डाली थी उनका फ्लेवर इसमें आ चुका है। पानी का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। अब इस पानी को हम छानेंगे। ये देखिए हमारा शानदार काढ़ा बनके तैयार हो गया है। इसमें हमने 2 चुटकी नमक, काला नमक लिया था, वो इसमें ऐड करेंगे। ये स्वादिष्ट और पौष्टिक काढ़ा बनके तैयार हो गया है। हमारा पौष्टिक काढ़ा सर्व के लिए तैयार है। इसे गुनगुना ही पिए और रात को पिए तो अच्छा है। दिन में भी आप इसे पी सकते हैं। आधा घंटा इसके बाद आप रेस्ट करें, इसे गुनगुना पिए। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी हो तो वीडियो लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। जय हिंद, जय भारत।